I'm talking to Shweta Pada from India. My name is Amarjyot Singh. As many people have seen my videos, sometimes I do talk to people live on camera, and we always take their permission and consent in which they want to discuss their private information about them publicly. The aim is to spread immigration awareness, and that is the purpose of our discussion, so that everybody can know if this is the circumstances, then this is what needs to be done. And I'll give you my professional opinion, and my opinion may differ. If you go to different lawyers may say something differently, but I'm giving you my opinion, so this is what it is. So I will welcome Shweta Pada, right, Shweta? Yes. Shweta, आप कहाँ रहते हैं? कहाँ से बात कर रहे हैं? Where are you right now? Sir, I'm from Bhilai. That is Chhattisgarh. It's the central part of India. जी. मेरे को पता है Bhilai में वो steel plant बहुत बड़ा है, वहाँ पर एक है. और आप ये बताएं कि क्या परेशानी क्या है? आपने कुछ immigration consultants, lawyers से already बात करी थी पहले या क्या हुआ? What is the confusion that led you to come to me? Well, sir, before I start my asking my queries with you, I'm really thankful ki you have given me the opportunity so as to discuss my issues with you on this platform. Okay. Actually, sir, to start with, my primary motive is to get the Canada PR for my son's future education. Yeah. And he currently in class 12th, he's going to write his exams, his board exam rather, in March. So I was thinking of getting him the best of the education in Canada. But jab maine kuch immigration consultants se baat ki, so like if I've talked to three of them, four of them, all have given me different perspective towards the Canadian PR. So I was totally pissed off, and I was like, कि ये करूं कि ये करूं कि समझ नहीं आ रहा था. तो बेसिकली उन्होंने मुझे कहा कि आपका हम एक असेसमेंट करते हैं, और आपका एज, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, योर वर्क एक्सपीरियंस, एक्स वाई जी सब किया. आईएलटीएस की उन्होंने एक हाइपोथेटिकल वो 8777 का भी लगाया, बिकॉज आई नो फ्रेंच ऑल्सो. आई हैव डन द डेल्फ A1 लेवल फ्रॉम आलियंस फ्रांकेज फ्रॉम न्यू दिल्ली. तो उसका भी 4 or 5 उन्होंने बैंड लगा कि ये कहा कि I have approximately 380, 385 score banta hai, which makes me eligible for express entry, and in that I might be eligible for PNP program. So maine kaha chalo theek hai, lekin jab sir maine unse apna NOC code, jo knock code hai, pucha ki aap mujhe kis basis pe, kyunki maine kabhi kisi se baat ki hai to bina apne homework ki ye baat nahi ki hai. I have done enough of the research so as to ask questions to these people. So I said them, I asked them rather, कि भाई मैंने पिछले कुछ सालों में तो मेरा जो एनओसी है, अगर मैं एक एक्ट्रेस हूँ तो पिछले 6-5 साल से तो मैंने जो काम किया है, जिसका एक्सपीरियंस में आप मुझे फुल मार्क्स दिलवा रहे हो 15 on 15, उसमें तो मैंने किसी प्रोविंस को, एक्ट्रेस को, ये इस एनओसी को पिक करते हुए नहीं देखा. तो मेरे लिए तो एक ये रिस्क फैक्टर हो जाएगा दैट आई एम स्पेंडिंग सो मच ऑफ मनी, एंड देन यू नो एक्सप्रेस एंट्री में प्रोफाइल 1 साल तक वैलिड है, उसके बाद मैं कहाँ जाऊँगी? तो फिर मेरे बच्चे का भी, जिसके लिए मैं कर रही हूँ, लाइक आई विल बी नो वेयर. तो मैं इसी कन्फ्यूजन में थी, और मैंने बहुत सारे फ्रॉडलेंट चीज़ें भी थी जिनको मैंने ब्लॉक किया. तो बेसिकली पूरी चीज़ को समाप्त करते हुए यही है कि आई एम कन्फ्यूज एंड आई डोंट नो वॉट टू डू. आई हैव आस्क्ड देम, लाइक आई रन माई ओन फार्मिंग बिजनेस ऑल्सो, यू वॉन्ट मी टू गो फॉर सम अदर NOC विच वुड हेल्प मी इन गेटिंग द कैनेडियन PR. तो अभी तक कुछ नहीं बताया. Self-employed की बात की, because I'm an actress, मैं creative producer हूँ, Mrs. India हूँ, या मैं TV anchor भी रह चुकी हूँ, मेरे बहुत सारी दुनिया भर की बातें बताई, but अभी तक मुझे कुछ पुख्ता concrete चीज़ नहीं मिली है. So I want you to please explain me. आपकी हिंदी अच्छी है, और पुख्ता आपको सबूत जो है आज मिलने वाले हैं, और मैं आशा करता हूँ कि आज का जो हमारा डिस्कशन होगा उससे आपको कुछ ठोस चीज, कोई डायरेक्शन, कोई दिशा मिलेगी जिंदगी में. और जैसे मैंने पहले कहा कि दिस इज माय पर्सनल ओपिनियन, एंड माय ओपिनियन में डिफर. आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं, अलग अलग तरह के वो बोलते हैं कि ये दवाई दो वो दो.
सो इट्स जस्ट माई ओपिनियन आई एम गिविंग एक्सप्रेस. पहली बात तो कुछ आपने जो बातें यहाँ पर बताई हैं, आप एक्ट्रेस हैं, आप फिल्मों में काम करती हैं, यस सर, मैं टेलीविजन और फिल्म में काम करती हूँ. अभी भी काम करती हैं, अभी भी कर रही हैं कि पहले कर चुकी हैं? नहीं, कॉन्टिन्यूसली आफ्टर 20, आई वन मिसेस इंडिया पेजेंट इन 2014-15, एंड देन फ्रॉम देन टिल नाउ आई एम नॉट ओनली एन एक्ट्रेस, आई एम अ क्रिएटिव प्रोड्यूसर ऑल्सो. जी, आप ये बताएं कि कुछ मेरे को अंदरूनी कुछ सवालों के जवाब चाहिए आपके, कि आप जो अभी जो एक्ट्रेस हैं और जो क्रिएटिव प्रोडक्शन कर रही हैं, इससे आपको इनकम कितनी होती है, क्या व्हाट इज योर रेंज? यू डोंट हैव टू टेल मी एग्जैक्टली, बट व्हाट इज द रेंज ऑफ मनी दैट यू मेकिंग? It depends on project to project. Like in feature film, if I have creatively produced, it might go from like 50,000 to 2.5, depending on the project budget also. There's no fixed amount. पिछले साल आपका जो 2019 में या 20 में आपने कितनी इनकम शो करी है आपने, मतलब आपकी कितनी इनकम रिपोर्ट करी है आपने? अच्छा, 2 साल से तो things not going good. अच्छा, उससे पहले बताएं 5 साल, लेट्स से इन द लास्ट 5 इयर्स. I have creatively produced 3 of the feature films. Apart from them, only being an actress. अच्छा, जो आपने जो एक्ट्रेस जो आप जो काम करती हैं उससे जस्ट गिव मी एन आइडिया, पिछले 5 साल में आपकी पर एनुअल कितनी इनकम आपकी हुई है? Sir, I haven't actually calculated it because, in 5 years, you're asking, it might be 3.5 lakhs in these 5 years. इन टोटल 3.5 लाख्स इन द टोटल 5 इयर्स. Yes, because I am into theatre also, and theatre, if you include both of being an actress in the feature film and short films and theatre, then it might reach up to 6 to 7. अच्छा, तो अभी आजकल आप काम कर रही हैं इसमें, फिल्मों में या क्रिएटिव प्रोडक्शन में आजकल काम कर रही हैं कि नहीं? क्रिएटिव प्रोड्यूसर नहीं हूँ अभी फिलहाल मैंने, लेकिन एक्टिंग चल रही है मेरी. माय करंट वेब सीरीज इज गोइंग टू कम ऑन 25th November विद डिज्नी हॉटस्टार. अच्छा, ओके ओके. और ये आप जो एक्टिंग का काम कर रही हैं, ये कितने साल से चल रहा है? 2015 में विन किया है, तो तब से चल रहा है. ओके ओके, दैट्स गुड. आपकी एजुकेशन क्या है? सर, हम डबल बैचलर्स, बीएससी माइक्रोबायोलॉजी एंड बीएड. बीएससी माइक्रो बायो आपने कौन से साल में किया है? सर, 2000 में मैंने खत्म किया. 2000 में? 2000. अच्छा, कौन सी यूनिवर्सिटी से? नागपुर यूनिवर्सिटी. कहाँ से? नागपुर यूनिवर्सिटी. नागपुर यूनिवर्सिटी. हाँ, वो अपना वो ना पास रखो, मैं उसी आवाज़ पीछे हुआ, नागपुर से किया है. तो बायोलॉजी में, माइक्रो बायो में कोई जॉब वगैरह करी उसके बाद कभी नहीं? नहीं सर, आई गॉट मैरिड. अच्छा, और आपने आपका टीचिंग एक्सपीरियंस भी है कुछ सालों साल का, 3 साल का, वो कब से कब किया आपने? सर, पहले मैंने 2007 से 2009, फिर एक ब्रेक था, उसके बाद 2011 से 2012. ओके, और ये टीचिंग एज अ सेकेंडरी स्कूल टीचर और जैसे बच्चों को पढ़ाना, हाँ आपने जी, हाँ जी, बीएड भी किया आपने? बीएड यस यस सर. बीएड कौन कब किया, किस साल में? 2004-5, आई डोंट रिमेम्बर एग्जैक्टली, 2004 or 5 आई गेस. तो 2011 के बाद 10 साल हो गए अभी टीचिंग आपने छोड़ दी, छोड़ अब नहीं कर रहे? 2012 के बाद से हाँ, तो मतलब इतने साल से अभी टीचिंग कुछ नहीं है. नहीं सर. ओके, आपने आपने कहा कि आपने मिस इंडिया और मिसेस इंडिया, व्हाट इज द डिफरेंस? I was married when I won this pageant, so I applied for Mrs. India, not Miss India. ओके, हम मिस इंडिया मैं सोच रहा हूँ ऐश्वर्या राय और वो सुष्मिता सेन, वो नहीं. सुष्मिता सेन वाला टाइटल मैंने मिसेज इंडिया में विन किया है, सो आई हैव वन मिसेज एशिया इंटरनेशनल प्लैनेट, सो आई एम इक्विवेलेंट टू हर टाइटल बट इन मैरिड कैटेगरी. And that was in which year? 2014-15. Okay. All right.
एक बात और आपने जो कहा कि जो मेरे को शायद आपने याद आ रहा है कि आपने कहा कि आपका फार्मिंग बिजनेस भी है, एग्रीकल्चर बिजनेस है, वो क्या है, यस सर। उसके बारे में बताएं। सर वो मेरा फैमिली बिजनेस है, मतलब मेरे इन-लॉज का। और पहले हम डेयरी बिजनेस हमने किया है, और वी जस्ट शट डाउन ड्यू टू कोविड इश्यूज। उसके साथ साथ हमने फिशरीज का हमारा चलता है, लेकिन एग्रीकल्चर फार्मिंग सिंस 30-35 ईयर्स। सो आई वी हैव टू कंपनीज इन विच आई एम, इन वन ऑफ द कंपनी आई एम द डायरेक्टर विथ माई हस्बैंड, एंड इन अदर कंपनी आई एम अमंग्स वन ऑफ द पार्टनर विथ माई इन-लॉज एंड हस्बैंड। गुड, ये फार्मिंग बिजनेस, ये बताएं कितना पिछले 2-3 साल में कितना उसका सेल्स टर्नओवर कितना शो कर रहे हैं, ये बताएं ग्रॉस रेवेन्यू क्या शो कर रहे हैं। आई एम सॉरी, आई एम अनेबल टू टेल यू द एग्जैक्ट दिस थिंग, और मे बी बिकॉज आइडिया, जस्ट एन आइडिया, यू डोंट हैव टू, आई नो इट्स अ लॉट ऑफ प्राइवेट इंफॉर्मेशन, जस्ट एन आइडिया, मतलब दिस इज इन 50 करोड़, 100 करोड़, 1 करोड़, व्हाट इज द रेंज वी आर लुकिंग एट। I am going to give you the wrong information. It's better not to give you. I mean, I don't have any idea regarding like this because I've been totally into अच्छा my creative portion अच्छा here. आप ये तो ये फार्म बिजनेस आपके हस्बैंड रन करते हैं, कोई और रन करता है? Yes. नहीं, मेरे हस्बैंड करते हैं। अच्छा, तो फार्म बिजनेस में थोड़ा सा इसलिए मैं आइडिया ले रहा था कि आपको आपको थोड़ा आपको खुद नहीं पता कि फार्म बिजनेस कितना, मतलब ये सॉलिड है या ऐसी पार्ट टाइम है, क्या है, मतलब इससे काफ़ी कोई इनकम हो रही है या चलता है, है इसे इससे घर। हमारा चलता है। हाँ जी, इट्स अ मेन बिजनेस। अच्छा, इसमें इसमें आपके आपने कंपनी बना रखी है, आपने कहा 2 कंपनी है, इसमें कितने एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं? सर जो साइलेज का जो काम है, जो उसमें आई थिंक 120-150 का लेबर नंबर होगा। ओके, एंड व्हाट इज द लैंड एरिया, आई मीन हाउ मेनी एकर्स डू यू हैव? 100 acres, 100 एकर्स, एंड व्हाट आर यू ग्रोइंग, क्या इसमें पैदा हो रहा है? नेपियर। इट्स अ सीजनल क्रॉप, नेपियर, एंड ऑन द लाइक इन जो विंटर्स का टाइम है, बरसीन। अभी इस वक्त बरसीन लगेगी। एंड दिस इज इन झारखंड, नो नो, छत्तीसगढ़। ओ सॉरी, दिस इज इन छत्तीसगढ़, ओके। एंड व्हाट इज द वैल्यू ऑफ दिस फार्म, यू नो लाइक द, आई मीन लेट्स पुट इट दिस वे, आई मीन कि आपके पास पैसे कितने हैं, मतलब ये दिस इज इन लैंड जो है, दिस इज इन करोड्स और लैक्स और समथिंग, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ दिस लैंड होल्डिंग? आई आइडिया थिंक आइडिया आइडिया आपको शायद पता ना, आइडिया लेना है। एक्चुअली आई हैव नो आइडिया। आई मीन आई एम सॉरी सर, आई हैव नो आइडिया। आई नीड टू गिव यू द मीन करेक्ट। आप जो कंपनी में जो डायरेक्टर हैं, तो आपका रोल क्या है इसका, जो एग्रीकल्चर कंपनी, आपका रोल क्या है? It is just signing the papers and giving the salaries, because like my husband takes care of it and I am into totally family and my own work. I still have to come back to the my persisting question on what are your assets? What are your family assets? How much money do you have? I have my own house. This is on my name, this penthouse in Bhilai. I have not I have we have a house, my in-laws house, and we have farm area. So this is the asset, and there are a few lands. Yes, there are a few more lands, but we haven't constructed. Yeah. Just between you and your husband, how much assets do you have? Do you have 10 crores, 50 crores, 100 crores, 1 crore? What is the range? Just give me a range. Between you and your husband only. It could be like around, it's less than a crore between me and my husband, because I am not the, yeah. Okay, I've got that answer. And you have 1 child or two children? Two sons. 2 sons. And what is the age? Elder one is 19 years old, younger one is 17. ओके okay. और उसमें से आपने कहा जो एक जो है जो 12वीं करेगा अगले साल, बारहवीं का एग्जाम देगा अगले साल, वो बारहवीं कर रहा है। और दूसरा वाला?
वो सेकेंड ईयर कर रहा है कॉलेज, बीए इकोनॉमिक्स दिल्ली यूनिवर्सिटी. कौन से कॉलेज से? संत राम कॉलेज दिल्ली यूनिवर्सिटी. कौन से कॉलेज? संत राम, आत्मा आत्मा संत राम. मैं अभी दिल्ली का हूँ, मेरे को पता है संत राम नाम का कुछ नहीं है. इस कॉल ARST. यस सर, बट या इट्स आत्मा राम कॉलेज. आई एम सॉरी सर, इट्स आत्मा राम कॉलेज. मैं आपको बता देता हूँ, मैं आपको कनाडा से उसका फुल फॉर्म बता देता हूँ. उसका नाम है, आप गूगल पे सर्च कर लेना, उसका नाम है ARSD, आत्मा राम सनातन धर्म कॉलेज. सनातन, ओके, इट्स नॉट संतराम, इट्स सनातन. यस सर. राम नहीं है. देखिए मैं आपको यहीं से आपको बता दिया कि उसका नाम क्या. और मेरे को इस कॉलेज में मैं कई बार जाना भी मेरा हुआ है, और ये धौलाकुआ में है ये, और यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ कैंपस के बगल में है. सो मेरे को तो दिल्ली से लगाव बहुत है, दिल्ली के सारे कॉलेज का मेरे को पता है. तो ARSD में ये इकोनॉमिक्स पढ़ रहा है, और पहले पहले साल में है. नहीं, सेकंड ईयर में. सेकंड ईयर, सॉरी, सेकंड ईयर में. ठीक है, ठीक है. इसका इसका क्या प्लानिंग है, इसका क्या इरादा है आगे? सर अभी मैं इसके बारे में आपको बताती हूँ. ये अभी GRE की प्रिपरेशन कर रहा है. ही इज प्लानिंग टू परस्यू MBA, और ही इज एन एयर राइफल शूटर, लाइसेंस एयर राइफल शूटर. ही हैज वन 5 नेशनल दिस थिंग इन एयर राइफल शूटिंग, एंड अभी जो 5th 6th है वो अब करने जाएगा दिल्ली. और ये बिशप कॉटन स्कूल शिमला से दोनों बेटे मेरे पढ़े हुए हैं, बोर्डिंग स्कूल से. और छोटा वाला जो है वो 12th, जैसे मैंने बताया आपको, वो कर रहा है. उसके साथ साथ वो स्टेट लेवल के बाउट कॉन्टेस्ट काफी विन कर चुका है, इज अ बॉक्सर. और अभी इस वक्त छत्तीसगढ़, क्योंकि हम कोविड के बाद यहाँ लेके आ गए थे बच्चे, क्योंकि स्कूल शट डाउन हो गया था, तो यहाँ की छत्तीसगढ़ टीम का, सॉकर टीम का गोलकीपर है छोटा वाला बेटा. जी, काफी अच्छा, मेधावी छात्र लग रहे हैं, और ये पढ़ने में और खेलने में उत्तीर्ण लग रहे हैं. इनका आगे फ्यूचर की प्लानिंग, जैसे आप विदेश के बारे में सोच रहे हैं, वो भी सोच रहे हैं कि विदेशों में उनको जाना है, रहना है? यस सर. और बड़े वाले का ये है सर कि GRE की उसने प्रेपरेशन स्टार्ट कर दी है, MBA करना है. ही इज प्लानिंग कि अगर उसको ISB हैदराबाद में उसका होता है तो ठीक है, अदरवाइज ही विल बी परस्यूइंग MBA फ्रॉम US. तो अगर कनाडा, एक सेकेंड ऑप्शन उसने रखा हुआ है कनाडा, तो अभी टाइम है. अभी ही स्टिल हैज 3 years, बिकॉज उसको 2 years का वर्क एक्सपीरियंस लेना है MBA के पहले. ये सब बातें अगर आप कभी सोच रहे हो कि मैं आपसे इतने सारे सवाल क्यों पूछ रहा हूँ, क्योंकि जब तक सवाल नहीं पूछेंगे तब तक उसका एक्सरे नहीं होगा कि अंदर क्या है बाहर क्या है. अगर अगर बेटा जो कॉलेज में पढ़ रहा है अभी, अगर ये सोच रहा है कि बाहर जाएंगे, US, कनाडा, कहीं पर भी MBA करेंगे वगैरह करेंगे, वो ठीक है, महत्वाकांक्षी लगता है वो, और अल्टीमेटली एज अ पेरेंट आपको देना कि हमारे पास पैसा कितना है, क्योंकि कोई भी MBA में एडमिशन लेता है, स्पेशली US और कनाडा में, करीब करीब मान के चलो कि $30,000 से $50,000 कैनेडियन डॉलर, मतलब मोटा मोटा मैं हिसाब बता रहा हूँ, इट कुड बी प्लस माइनस एनीवेयर बिटवीन, डिपेंडिंग ऑन द यूनिवर्सिटी एंड डिपेंडिंग ऑन द ग्रेड ऑफ द यू नो इंस्टीट्यूशन, एनीवेयर फ्रॉम $30,000 to $50,000 का खर्चा होने वाला है MBA का. इतना पैसा आपके पास है? Well, sir, we have put forth all the conditions and all the facts before the boys. It is just merely if they score good marks and they fetch good scholarships, so हम करेंगे. और नहीं होगा तो in any ways we are happy in India. It is just being a parent, we are trying to get them the good life. इसलिए मेरे मेरी जो दो राय हैं इसके बारे में, मैं धीरे धीरे इसके जैसे प्याज की परतें वैसे खोलूंगा इसमें. जो जो बच्चे बच्चों से शुरू करते हैं, जो बच्चों का एक वो है कि आपको MBA करनी है, बाहर जाना है, वो अच्छी बात है, जाना चाहिए, लोग जाते हैं पढ़ाई करने के लिए. लेकिन जहाँ तक MBA का सवाल है, तो जो अमेरिका और कैनेडा के जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, अनलेस आप बहुत ही आईवी लीग, जैसे आप अमेरिका में स्टैनफोर्ड है, हार्वर्ड है, MIT है, ऐसे ऐसे मतलब टॉप के जैसे 10 लेवल 10 है, अगर इनमें एडमिशन होता है तब तो कुछ फ़ायदा है, और अगर इनमें एडमिशन नहीं होता तो उसकी वो क्वालिटी डाउन होती है, और पैसा भी खर्च होगा, निकलना फिर भी कुछ नहीं है. सो मेरी
मेरी उसको पहली बात तो एडवाइस बच्चे को ये है कि अगर आपका इंडिया में ही अगर आप बहुत ही पढ़ने में होशियार हो और ऐसे अच्छे ग्रेड्स आ रहे हैं आपके, तो आप कैट में जो IIM आपका है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट अहमदाबाद बेंगलोर और जहाँ जहाँ पर भी है, सबसे पहले तो आप MBA वहाँ से करने की कोशिश करें, क्योंकि उनकी टक्कर की जो जो क्वालिटी है वहाँ से, जो जॉब मिलनी है उस कैंपस से, वहाँ की जॉब प्लेसमेंट से मिलनी है, वो अमेरिका का भी मुकाबला नहीं कर सकते अनलेस ऑफकोर्स यू आर इन द टॉप 10। अगर टॉप 10 में अगर होते हो तो बात एक अलग है, तो दिस इज अ डिफरेंट डिस्कशन। जैसे हार्वर्ड है, वॉर्टन है, शिकागो है, उनमें अगर आपको MBA मिलता है, दैट्स अ टोटल डिफरेंट प्लान, टोटल डिफरेंट थिंग। उसमें तो फिर आपको खर्चा जो जो भी होगा होगा, लेकिन उसके बाद आपकी जॉब, फिर आपकी लाखों डॉलर से सैलरी शुरू होती है। लेकिन अगर उसमें एडमिशन नहीं होता तो इंडिया का MBA इज वर्थ इफ नॉट मोर देन अमेरिकन MBA। अगर अगर किसी बच्चे का आज की डेट में IIM अहमदाबाद की जो फीस कितनी है साल की, शायद 5 लाख होगी, 10 लाख होगी, इससे ज़्यादा नहीं हो सकती मेरे ख्याल, आई डाउट। लेकिन फिर भी आप घर में बैठे हो, सस्ते में आप MBA कर सकते हो, माँ बाप के पास बैठे हो, वहीं से आपको जॉब मिलेगी, उसके बाद आपको जिस मर्जी कंट्री में जाना जाओ। तो मेरी एडवाइस ये है कि अगर पैसे की तंगी है, क्योंकि इट्स अ मनी गेम एज वेल, पहले तो बड़े बच्चे का भी है, फिर दूसरा भाई भी कहेगा कि मेरे को भी जाना है, तो आपके पास 75 से 80 हज़ार डॉलर आएंगे कहाँ से? आई मीन दिस इज वी आर टॉकिंग अबाउट 80 हज़ार को अगर आप मल्टीप्लाई कर लो 6 एज, यू आर लुकिंग एट वॉट इज दैट अबाउट 40 से 50 लाख रुपए। आई मीन 40 लाख या 50 लाख रुपए लेकर डिग्रियाँ करना, इज इट वर्थ इट? आई पर्सनली थिंक इज नॉट। अगर बेटर तो ये होगा कि वहीं से इंडिया से अपना मेहनत करके जो भी डिग्रियां करनी है वहीं से अच्छी यूनिवर्सिटी में करके उसके बाद कैंपस से जॉब लेकर वहाँ जाएं, वो एक मज़ा कुछ और है, बजाय कि आप लोन लेके जाएं, घर बेच के जाएं, अपनी ज़मीनों को गिरवी रख के जाएं या माँ बाप से पैसे लें। आई डोंट रिकमेंड, दैट्स नॉट अ गुड आइडिया नंबर वन, यू नो ये है। अगर तो आप PR बन जाते हो, अगर बच्चों के माँ बाप PR बन जाते हैं, मदर फादर PR बन जाते हैं, फिर तो खेल खत्म हो जाएगा, फिर डिस्कशन ही चेंज हो जाएगा, फिर तो ठीक है वो दे आर इन कैनेडा और सम, यू नो, तो उनको एक बेनिफिट मिल जाएगा, लेकिन जब तक वो PR नहीं बनते तब तक ये खर्चा उनका लगने वाला है। सो लेट्स लुक एट दिस वे। कमिंग बैक टू यू, जहाँ तक मेरे को जो पता लगा है अभी आपके बारे में, कि आप एक्ट्रेस हो, आप काम करते हो TV में और मूवीज़ में और प्रोडक्शन भी करते हो, लेकिन मेरे को लग रहा है कि आपके पास इतना काम अभी है नहीं है, या इतना उसका एक रिकॉर्ड वो इतना वो नहीं है कि उसको लेकर आपके पास कोई इतनी ज़्यादा कमाई हो गई है, होने वाली है। जहाँ तक आपके फार्मिंग बिजनेस का सवाल है, फार्मिंग बिजनेस के बारे में भी आपको इतनी नॉलेज नहीं है, आपको आपके हस्बैंड को हो सकती है, लेकिन आपको इतनी नॉलेज नहीं है कि क्या हम उसका क्रॉप की रेवेन्यू कितना है, क्या उसकी टेक्नोलॉजी है, क्या करते हैं, उसका फ्यूचर क्या है इससे। तो मेरे को फार्मिंग के बारे में भी थोड़ा सा आपकी सिचुएशन डामाडोल सी लग रही है। आपने BSc माइक्रोबायो किया है उसमें, लेकिन आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है, तो इस करके उस डिग्री का क्या फ़ायदा होने वाला है इन फ्यूचर, आई डू नॉट नो। आपने टीचिंग भी करी है और लेकिन कुछ साल पहले अपने 9-10 साल पहले अपनी टीचिंग छोड़ दी, तो उसका भी फ्यूचर में कहाँ तक क्रेडिट लेके जाओगे, तो उसका भी कुछ मेरे को समझ नहीं आ रहा है। जहाँ तक उन कंसल्टेंट्स की बात है जिन्होंने आपका जो CRS बनाया, CRS तो आपका जो इतने भी पॉइंट्स आ गए हैं वो आपको पता ही है, जैसे भी पॉइंट्स आए हैं, तो उसके बारे में मैं इतना अपना टाइम वेस्ट नहीं करूँगा कितने पॉइंट्स आए हैं। हाँ, 400 से नीचे हैं तो एक्सप्रेस एंट्री में होने वाला आपका नहीं है, क्योंकि एक्सप्रेस एंट्री में आने के लिए आज की डेट में जो तगड़ा जो पॉइंट चाहिए वो 460-470 चाहिए। देयर इज़ नो वे कि आप इतना वो फासला उसको कवर कर जाओगे, चाहे जितनी भी आप फ्रेंच बोलो चाहे इतनी इंग्लिश बोलो, तो वो होने वाला नहीं है। फ्रेंच का टेस्ट आपने दिया नहीं है, फ्रेंच का टेस्ट कैनेडा का दिया है, टेस्ट इवैल्यूएशन दे फ्रांस, वो नहीं दिया आपने, तो हमें ये भी नहीं पता कि आपके फ्रेंच के कितने आएंगे। जब तक CLB लेवल 7 नहीं आते जी बिल्कुल, अब तक भी वहाँ से कुछ निकलने वाला नहीं है। तो मेरे को कुछ और नज़र नहीं आ रहा कि आपका PR कैसे होगा। सो डू नॉट वेस्ट योर टाइम इन गोइंग टू डिफरेंट लॉयर्स और कंसल्टेंट, किसी के पास कुछ निकलने वाला नहीं है। दो सिचुएशन है जो एक डेवलप हो सकती हैं और उसकी इंफॉर्मेशन आपको अभी नहीं है, इसलिए मैं ज़्यादा बोलना नहीं चाहता। आपके जो जो हस्बैंड है जो फार्मर है, जो फार्म बिजनेस करते हैं, एक प्रोग्राम है हमारे यहाँ पर फार्मिंग का, कुछ प्रोविंसेस भी है और कुछ उसमें फेडरल लेवल पे भी है, कि अगर वो एज अ फार्मर आके यहाँ पर ज़मीन खरीदते हैं
यस सर कनाडा में अगर जमीन लेते हैं और एक अपना जो भी इनका प्रोजेक्ट है वो अगर बिजनेस प्लान जैसे बना के देते हैं, तो ही कैन क्वालिफाई एज अ सेल्फ एम्प्लॉयड फार्मर एज अ एग्रीकल्चर कैटेगरी में. सो इट इज नॉट एक्सप्रेस एंट्री, दिस इज अंडर बिजनेस कैटेगरी विच इज इंक्लूडिंग अ फार्मर, तो उसमें वो कर सकते हैं. लेकिन क्योंकि वो आपके हस्बैंड सामने है नहीं, इसलिए मेरे को उनसे काफ़ी सवाल पूछने थे, आपको आपको जवाब नहीं पता उसका, दैट्स ओके. पर उनसे मेरी मेरी तरफ से उनको एक मैसेज आप दे देना कि अगर वो इन फ्यूचर फार्मिंग करना चाहते हैं, एक तो ये है कि हमारे फार्मिंग करनी क्या है, व्हाट इज माय प्रोजेक्ट. हम क्योंकि कनाडा की धरती और इंडिया की धरती में जमीन आसमान का फर्क है, हम क्या उगाएंगे, क्या यहाँ पर स्ट्रॉबेरीज उगानी है, सेब उगाने हैं, अंगूर उगाने हैं, क्या है, कौन से एरिया में जाओगे. जैसे जहाँ मैं रहता हूँ अल्बर्टा में, हमारे यहाँ ठंड बहुत पड़ती है. अल्बर्टा में एक प्रोग्राम है कि यहाँ पर अल्बर्टा नॉमिनी प्रोग्राम, और जो भी मैं कह रहा हूँ मैं आपको ऐसा करता हूँ दिखा देता हूँ उसको स्क्रीन पर, जिससे कि आपको और लोगों को पता चल जाए. मैं क्योंकि आई विल टॉक अबाउट विद एविडेंस, मैं ऐसे हवा में बातें नहीं कर रहा हूँ, मैं आई एम जस्ट गोइंग टू शो यू विद एविडेंस है क्या. अगर यहाँ पर आप $5 लाख अगर की ज़मीन लेते हो और अगर फार्मिंग प्रोजेक्ट अगर उनको बताते हो कि हम ये उगाएंगे, तो आपकी एप्लीकेशन लग सकती है. आई एम जस्ट गोइंग टू शो यू ऑन द स्क्रीन. Just open and show it to you. So, वो एक तरीका हो सकता है कि आप उसको परस्यू करें, ठीक है. तो आई एम जस्ट गिविंग यू एन आइडिया. ये सैस्केचुआन में भी है, शायद मैनिटोबा में भी है, फेडरल लेवल पे तो है ही है, लेकिन मैं आपको अल्बर्टा का दिखा देता हूँ जस्ट टू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट, एंड देन यू कैन नो. ऑलराइट, सो एक सेकेंड होल्ड करें जरा. देखिए आपको मेरा स्क्रीन पे कुछ नजर आ रहा है क्या? तो नहीं सर, बट आप भी नजर नहीं आ रहे अब. हम भी नजर नहीं आ रहे स्क्रीन पे. एक सेकेंड, जस्ट डू इट वन मोर टाइम. नजर आया कुछ? Yes sir. Self-employed farmer stream eligibility. ये अल्बर्टा की, अल्बर्टा सूबे सरकार की हमारी वेबसाइट है और AINP जो प्रोग्राम है उसके बारे में ये अलग अलग कैटेगरी दे रखी हैं. तो मैं आपको दिखाना चाहता कि इसमें सेल्फ एम्प्लॉयड फार्मर जो आपके हस्बैंड हैं, और इसमें लिखा हुआ है साफ है एक्सपीरियंस फार्मर, दिखा है, क्लियर लिखा है, इंग्लिश बहुत सिंपल. Who want to buy or start a farm, इसमें conditions क्या है ये आप खुद पढ़ लेना. We don't want to spend too much time on this. इसमें conditions लिखी हुई हैं, let me show you condition, eligibility criteria लिखी हुई. तो ये जो भी farming करते हैं इंडिया में, ये उनके लिए this is one option. ये ऐसा ही दूसरे provinces में भी है. So इसमें criteria देख लेते हैं क्या है. ये देखिए थोड़ा सा मैं पढ़ देता हूँ. क्राइटेरिया क्या है, फार्म मैनेजमेंट स्किल्स चाहिए, आपकी स्किल्स क्या हैं, आप क्या उगाते हो, कैसे उगाते हो, ये है. तो आपके सारे फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट चाहिए, कितनी आपने सेल करी है, क्या क्या ये सब किया हुआ है आपने, ठीक है, क्लियर. yes, नज़र आ रहा है? यस सर, यस सर जी. इसमें क्या है, मैंने आपको जैसे बताया था $5 लाख जेब में चाहिए. अगर $5 लाख जेब में नहीं है तो फिर खेल खत्म है, मतलब हमको पैसे चाहिए क्योंकि जमीन लेनी पड़ेगी ना. तो $5 लाख कितने हुए आपके, कम से कम इंडिया का 3 करोड़ तो हो गया. तो मैंने इसलिए मैंने आपसे कुछ प्राइवेट सवाल पूछा था आपसे पहले, आप सोच रहे होंगे क्यों मैं आपकी वो इन्वेस्टिगेशन कर रहा हूँ. तो अगर जेब में 3 करोड़ हैं तो ये हम गेम खेल सकते हैं. मतलब कि या तो 3 करोड़ आपके पास है, या अगर आपको कोई आपका बिजनेस प्लान है और आपको कैनेडा में कोई बिजनेस जो बैंक है जो आपको लोन दे रहा है, दैट्स आल्सो ओके. सो ये हमें दिखाना है, आपके नेटवर्थ भी 5 लाख है तो हो जाएगा आपके पास है. तो ये आपको ऐसा वो करना है और आपको वो बनाना पड़ेगा. यहाँ इसके लिए चक्कर है कि आपको पहली बात तो यहाँ आना पड़ेगा, और इसमें वो देख की वेबसाइट ईमेल वगैरह सब दे रखा है. तो आपको यहाँ आना पड़ेगा, आके जमीन देखोगे, कुछ सर्वे करोगे, तभी तभी मालूम पड़ेगा कि कैसे करना है. सो दिस इज़ वन ऑप्शन. इस तरह के ऑप्शन और भी जगह पे. आपके हस्बैंड की एज क्या है? हाँ, तो वो काम कर जाएगा. इतनी ज़्यादा बड़ी नहीं है, तो वो स्ट्रगल करके कुछ ना कुछ एक कर लेंगे. तो ऐसा एक और भी जगह पे भी है. आई एम जस्ट गोइंग टू टाइप ऑन गूगल एंड यू नो इट विल गिव मी. आई जस्ट टाइप SINP Saskatchewan में भी ऐसा कुछ है. सो उसका भी देख लेते हैं. इस कॉल ये देखिए, पहले ही हमने टाइप किया, गूगल ने बता दिया.
इसको फार्म ओनर खुल रहा है धीरे धीरे, और ये सास्कैचुआन। सो ये एक ऑप्शन है, आप सोच सकते हैं। ये आपको उन्होंने कंसल्टेंट से बताया तो नहीं उन्होंने, जो जहाँ पर गए थे आप? नहीं हाँ, और इसमें क्या है, ये गवर्नमेंट ऑफ सास्कैचुआन की वेबसाइट है, यहाँ पर फ़ोन नंबर दिया है। अगर आपको मेरे पे डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं, आप डायरेक्टली उनको फ़ोन कर सकते हैं, और वेबसाइट या सॉरी ईमेल एड्रेस भी दे रखा है, तो आप इनको कॉल करके डायरेक्टली सारी बातें आप पूछ सकते हैं। इनको क्या क्या चाहिए, इसमें भी एलिजिबिलिटी चाहिए, क्या चाहिए आपके पास, $5 लाख का वो होना चाहिए, नेटवर्थ होना चाहिए, और 75,000 आपसे पहले एडवांस मिलेंगे। आपको विजिट करनी है 10 दिन के लिए वहाँ पर, क्योंकि जब तक बिजनेस प्लान कैसे बनाओगे, तो फार्म ऑपरेशन बनेंगे, तो दिस इज़ एन यू नो एवरीथिंग इज़ प्रीटी मच क्लियर। तो ये मैं आपको रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और इस पर वेबसाइट भी आ रही है, और आके आप सीधे जाके आप गूगल पे टाइप कर दें, जैसे मैंने टाइप किया, इस आप टाइप कर दें फार्म ऑपरेटर और सॉरी ओनर एंड ऑपरेटर, ऐसा इनकी ऐसे कर दें तो आ जाएगा। क्लियर है, क्लियर हो गया? तो ये तो बात हुई ऑप्शन नंबर वन। ठीक है, हमने हमने बात करी, लोग बहुत तरह तरह के एक्सप्रेस एंट्री और तरह तरह की बातें कर रहे थे, तो एक नया जो एक आइडिया निकल के आया आज के डिस्कशन में है कि फार्मर कैटेगरी पे आपके हस्बैंड, वो उनसे कहना कि एक्सप्लोर करो, गूगल पे जाओ, वेबसाइट खोलो, स्टडी करो, प्रिंट द फॉर्म्स, प्रिंट द रिक्वायरमेंट्स, एंड देन डिसाइड कि हमें ये करना भी है कि नहीं है। और अगर उन्हें करना है, अगर ठीक है, राइट आवाज आ रही, और अगर उन्हें ये करना है, तो मैं उनको रेकमेंड करता हूँ कि किसी भी लॉयर या कंसल्टेंट के एजेंट के पास जाने की जरूरत नहीं है। कृपया करके हाथ जोड़ के उनसे निवेदन है कि कहीं ना जाएं, आप इस वेबसाइट पे जाएं जो वेबसाइट मैंने दिखाई थी, वहाँ पर ईमेल करें, वहाँ ईमेल एड्रेस फोन नंबर दिया रखा है, ईमेल करें, उन्हें बताएं कि ये मैं हूँ बला बला ऐसे करके, जो भी आपके पास जो भी आपके फार्म के कागज़ चाहिए पड़ेंगे सारी, जो मैंने कहा सेल्स टर्नओवर क्रॉप वगैरह क्या करते हैं, उनको बताएं, और उनको उनको उनसे करस्पॉन्डेंस शुरू करें, जिससे कि कॉन्टैक्ट बनना शुरू होता है। तो उसके बाद फिर वो आपको इनक्रेज करेंगे जैसे करेंगे, और देन यू कैन फिल अप द फॉर्म्स एंड देन यू कैन मेक अ प्रोफाइल। आपको प्रोफाइल बनानी पड़ती है। अगली स्टेज क्या है कि आपको जो कैनेडियन हाई कमीशन जो दिल्ली में बैठी है, वहाँ से आपको एक विजिटर वीज़ा अप्लाई करना पड़ेगा, कि जिससे कि आप जाके वहाँ पर एक फार्म, क्योंकि आपको फार्म या करोगे फार्म देखना पड़ेगा ना, कौन सी ज़मीन कहाँ लेनी है, तो इसको कहते हैं एक्सप्लोरेटोरी विजिट, एक्सप्लोर करने के लिए विजिट कहते हैं। आपको मिनिमम 10 दिन आपको आना जरूरी है, उससे आपको पहुँच मिलेगी, आप आओगे नई बातें पता लगेंगी, आप उन ऑफिसर से भी मिल सकते हो जिनसे आपकी करस्पॉन्डेंस चल रही है। सो वो एक तरीका है। यू कैन डू दिस इन अल्बर्टा, यू कैन डू दिस इन सास्कैचुआन, यू कैन ऑल्सो प्रीटी मच डू दिस इन अदर प्रोविंसेस, आई डू नॉट नो ओंटारियो में शायद नहीं है, मैनिटोबा में है, जहाँ जहाँ पर भी है तो आप देख सकते हो। सेल्फ एम्प्लॉयड जो फेडरल कैटेगरी है उसमें भी आप देख सकते हो, अगर वो अभी चल रही, पर आई डू नॉट नो समटाइम्स दे क्लोज इट, समटाइम्स दे नॉट, यू हैव टू चेक ऑन द वेबसाइट वेदर दे आर स्टिल टेकिंग देम ऑन आर, मे बी दे हैव डिसकंटिन्यूड सो फार। एक तो ये बात हुई। दूसरी बात हुई है, आपने आपने जो पहले बात करी थी, आप एक्ट्रेस हैं। प्रॉब्लम ये है कि एक्ट्रेस के लिए एक सेल्फ एम्प्लॉयड कैटेगरी, मैं आपको दिखा देता हूँ, लेट्स सी इफ आई कैन शो यू हियर, मैं आपको दिखा देता हूँ। वो कुछ नजर आ रहा है स्क्रीन पे? जी, सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन हु कैन अप्लाई। जी, ये सेल्फ एम्प्लॉयड क्या होता है? सेल्फ एम्प्लॉयड का मतलब, इसकी सेल्फ एम्प्लॉयड मतलब ये नहीं कि हमारी कपड़े की दुकान है या पान की दुकान है वो सेल्फ एम्प्लॉयड है। कई बार लोग मेरे से बोलते हैं कि हम तो अपना वो बर्तन की दुकान है, मैं भी सेल्फ एम्प्लॉयड मेरा कर दूँ। मैंने कहा आपका ऐसा नहीं होना। सेल्फ एम्प्लॉयड का हमारा एक डेफिनेशन है, एक हमारे जो कनाडा का जो एक वो है, तो उसमें आपको आप व्हाट यू डू इज जस्ट गो टू दिस वेबसाइट, ये टाइप करें गूगल पे और गवर्नमेंट ऑफ कनाडा, तो आपको ये पेज खुल जाएगा, जस्ट इन केस अगर आप बाद में भूल जाएँ। तो इसमें ये सारा दे रखा है कि आपका क्या एक्सपीरियंस चाहिए, आपको क्या चाहिए, तो आपका जो कल्चरल एक्टिविटीज ना, ये देखिए आपका हमें पिछले हाँ, ये आपने देखा था पहले कि नहीं? आप मैं आपको दिखा देता हूँ। नहीं, आप सही दिखा रहे हो। मैंने भी एक बार गूगल किया था सेल्फ एम्प्लॉयड का, तो कल्चरल एथलीट्स और उसमें आर्ट्स में आया था मेरा। मैं बता देता हूँ कल्चरल एक्टिविटीज से क्या, कई लोग पूछते हैं कल्चर क्या होता है, तो उसका भी मैं आपके दूध का दूध पानी का पानी अभी कर देता हूँ सर। तो इसमें हमें चक्कर ये है कि हमें पिछले 5 साल में, 5 साल में मिनिमम 2 साल का एक्सपीरियंस चाहिए एज एक्टिंग का। ये देखिए लिखा 2 ईयर्स, तो आपको मिनिमम 2 ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस क्या है। कई बार लोग पूछते हैं हम कैसे शो करें, क्या करें, एक्सपीरियंस कैसे शो करना है कि आपको जितने भी आपने कॉन्ट्रैक्ट किए हैं, जितने काम किए हैं, आपको उनको
कॉन्ट्रैक्ट दिखाना पड़ेगा, कितने पैसे मिले, क्या है, प्रोजेक्ट सारों को दिखाना पड़ेगा. दे हैव टू बी दे हैव टू बी सैटिस्फाइड, इमिग्रेशन हैज टू बी सैटिस्फाइड कि ये जेन्युइन काम आपने किया है और इससे आपको कितना कितनी पैसे मिले और इससे आपका गुजारा चल रहा है, रोजी रोटी चल रही है. जिस जैसे कि किसी का प्रोफेशनल, आप जैसे आई एम नॉट गोइंग टू टेक नेम्स, जैसे शाहरुख खान है, अमिताभ बच्चन है, इनका काम ही एक्टिंग करना है, दे मेकिंग मनी, सो दे आर फुल टाइम इन टू एक्टिंग. सो वी हैव टू मेक अ डिफरेंस बिटवीन समबडी इज अ पार्ट टाइम एक्टर और समबडी इज अ फुल टाइम एक्टर, एंड दैट्स हाउ दे लुक. पर 2 साल का एक्सपीरियंस चाहिए और इसमें बाकी तो सब ठीक है. मैं आपको एक चीज़ और दिखा देता हूँ कि ये है. कैन यू सी माई स्क्रीन और नो? यस सर, आई कैन सी. क्या लिखा है ऊपर? इट्स लाइक बहुत ही माइन्यूट है, एक सेकंड. इट्स हायरार्की एंड स्ट्रक्चर. बड़ा कर देता हूँ ये, अब बड़ा कर देता हूँ. हायरार्की एंड स्ट्रक्चर. एक्चुअली आप फोन पे बात कर रहे हैं ना, अगर कंप्यूटर पे बात कर रहे होते तो पूरा डेस्कटॉप दिख जाता, दैट्स ओके. सो इसमें इसमें जो वो कल्चरल एक्टिविटीज की हम बात कर रहे थे, कल्चरल एक्टिविटीज में क्या क्या आते हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ. ये देखिए, मैं गया यहाँ पर, ये 5 पे किया, इसमें ऑक्यूपेशन सारे आ रहे हैं यहाँ पर. यहाँ पर दिस इज कॉल्ड 5-1 वाले, इस कॉल्ड प्रोफेशनल ऑक्यूपेशन. लाइब्रेरियंस भी हैं कल्चरल में, लाइब्रेरियंस, कंजर्वेटर्स, क्यूरेटर, आर्काइविस्ट, ये सारे कल्चरल में आते हैं. राइटर्स, जितने भी आपके जो राइटर्स हैं, पोइट्स हैं, इंडिया में बैठे हैं, एडिटर्स ऑफ न्यूज़पेपर, जर्नलिस्ट, जर्नलिस्ट भी आते हैं एक्चुअली, आई मीन नॉट मेनी पीपल बी शॉक्ड हियर जर्नलिस्ट. और ये आपकी कैटेगरी ये है 513 वाली, आपकी कैटेगरी है. प्रोड्यूसर डायरेक्टर भी है, कंडक्टर कंपोजर भी है, जो बड़े बड़े उसको कंपोजर करते हैं, म्यूजिशियन भी है, डांसर भी है, एक्टर, ये है आपका 5-1. आपकी कैटेगरी ये है एक्ट्रेस एंड कॉमेडियंस. तो इसमें तो आप जाहिर है कि आप आते ही हैं. They are employed by motion picture, television, blah blah blah, entertainment, private school, ये सब आते हैं. तो इसमें आप इसकी वो देख सकते हो, पेंटर्स भी हैं बाद में. तो ये आपकी ये NOC आपकी कैटेगरी है 5135, जो आप पहले उनसे कंसल्टेंट से सवाल पूछ रहे थे मेरी NOC क्या है. आपकी NOC है 5135, 5135 ये है. और इसमें जो क्या करते हैं वो तो आपको पता ही है, सारा लिखा हुआ है. Responsibilities and duties. सब everything is good. तो इसमें आप, इसमें अगर आप चाहें, अगर आपके पास पुख्ता सबूत है वो जो एक्टिंग का इन द पास्ट 5 ईयर्स फॉर एटलीस्ट 2 ईयर्स, तो आप इसमें एक अपना सेल्फ एम्प्लॉयड में आप अप्लाई कर सकते हैं. और दिस इज द वेबसाइट, दिख रहे हैं, यू कैन सी द वेबसाइट. यस सर, यू गो टू हाउ टू अप्लाई एंड प्रीटी मच आई थिंक यू कैन गेट द फॉर्म्स हियर. लेट्स सी इफ आई कैन गेट द फॉर्म्स एंड एवरीथिंग इज राइट हियर. ये फॉर्म्स भरने, यू कैन गेट द एप्लीकेशन पैकेज. आप कंप्यूटर खोल के अपना सारा इसको प्रीटी you can download, and you know there is absolutely no need to go to any lawyer, any consultant, pretty much if you don't like to, and sara oh sorry, yeah, ye wo uska question mere ko mil gaya jo pehle keh rahe the. maine kaha tha kabhi kabhi ye federal wale ban kar, so federal wale ye form ki application nahi kar rahe hain, jo province wale kar rahe hain. so jiska hum soch rahe the uska answer bhagwan ne within 5 minutes de bhi diya. तो ये वो फेडरल लेवल पे नहीं हो रहा है, तो प्रोविंस लेवल पे ही फॉर्म जाएगा. तो बाकी जो आपके जो सेल्फ एम्प्लॉयड है उसकी सारी ये चेकलिस्ट वगैरह सब दे रखी है. इट्स प्रीटी मच एवरीथिंग इज वेरी क्लियर, दिस इज ऑल इट इज. और इसको आप यहाँ पर जमा, यहाँ से भर के आप यहाँ जमा करेंगे, ये एड्रेस दे रखा है, एवरीथिंग इज प्रीटी क्लियर एंड यू कैन डू दिस. सो दो बातें निकल के आई हैं आज हमारे बीच में कि हमें करना क्या है. ये बात क्लियर हो गई कि Express entry is not for you. Either you go through your husband as a farmer, as a farm specialist or farm operator, that is through a province, through Saskatchewan or Alberta, anyway. और दूसरा जो है कि अगर आपको सेल्फ एम्प्लॉयड के बेस पर अगर आपको फॉर्म भर के अगर करना है, करो. क्योंकि मैं इसलिए श्योर नहीं हूँ आपके बारे में, क्योंकि मेरे को आपका एक्सपीरियंस, जब तक मैं आपके डॉक्यूमेंटेशन नहीं देखूँगा एक्सपीरियंस के, आई के नॉट गिव यू अ कॉन्क्रीट यू नो अप्रूवल फ्रॉम माई साइड कि आपका एक्सपीरियंस कैसे, क्योंकि एक्सपीरियंस को वो जज करेंगे और वो जो भी डॉक्यूमेंट्स है उसके बेस पर जज करेंगे कि आपका कितना एक्सपीरियंस है और कैसे है, कैसी लिविंग हो रही है, दैट्स हाउ दे. सो यू हैव टू टेक द चांसेस. आई मीन प्रीटी मच नोबडी कैन गारंटी यू एनीथिंग. इवन इफ यू गो टू द बेस्ट लॉयर इन द वर्ल्ड, नोबडी कैन गिव यू गारंटी कि आपका होगा नहीं होगा. इट विल ऑल डिपेंड ऑन द डॉक्यूमेंटेशन दैट आर सबमिटेड ऑन दैट बिहाफ. तो आप अगर आपको करना है अप्लाई करके देख लो, जो भी उसकी सरकारी फीस है वो तो पे करनी पड़ेगी, उसके बिना तो वो एप्लीकेशन फॉर्म खोलेंगे भी, तो वो आप करके. और दूसरा ऑप्शन है आपके हस्बैंड, ही कैन ऑल्सो चेक आउट कि अगर उनको फार्मर बनना है कनाडा में आके, तो वो एक ऑप्शन है, तो वो कर सकते हैं. तो ये आज के जो डिस्कशन में ये दो बातें निकल के आई हैं. सो यू कैन पिक एंड चूज विच एवर यू लाइक.
एज फार एज अदर क्वेश्चन, आपने जो पूछा था कि आप स्टडी वीजा के लिए जाएं, मेरे को इवन दो मैं स्टडी वीजा करता हूँ, वो हमारा बिजनेस है, स्टडी वीजा भी करता हूँ, मैं स्पाउस वीजा करता हूँ, मेरे को लगता है कि आप स्टडी वीजा भी ना करें ज़्यादा अच्छा है। और स्टडी वीजा शायद आपका स्टडी वीजा लग भी जाए, लेकिन मेरे को ये लग रहा है कि आप अभी दिशाहीन हो। आप स्टडी में आपको अगर एडमिशन मिल भी गया तो आपका पढ़ने में दिल नहीं लगेगा, आपका एक बहाना बन जाएगा कि आप पहुंच गए कनाडा, कनाडा में करोगे क्या, तो इट इज़ नॉट, आपके पैसे खर्च हो जाएंगे काफ़ी सारे, तो इसलिए यही रीजन है आपसे बात करने का, क्योंकि मैंने इतनी ज्यादा बातें कर ली हैं, रिसर्च कर लिया, सब कर लिया, तो मैं क्लूलेस हो गई हूँ कि एक्चुअली क्या सही रास्ता, दैट इज व्हाई मैंने आपसे कनेक्ट किया है। और आज मेरे सामने एक्चुअली दूध का दूध और पानी का पानी हो रहा है। मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी कि सेल्फ एम्प्लॉयड या जो फार्मर वाली है जो आपने बात बताई है उस पे आगे जाने की, बट मैं आपका एक्चुअली एंडोर्समेंट चाह रही थी, क्योंकि मैंने आपके सारे वीडियोस देखे हैं, सारे व्लॉग्स देखे हैं, तो जो जिस तरह से आपने बाकियों को राय दी है, जो सोल्यूशंस दिए हैं, बस उसी तरह से आपने मुझे भी दिया है। मेरा, मैंने जैसे आपको कहा कि मेरा प्राइमरी मोटिव मेरा बेटा जो इस वक्त 12th कर रहा है उसके लिए था, जिसके लिए मैंने सोचा कि जो आपने कहा कि 40-50 लाख, बिल्कुल सही बात है, और इतना पैसा देके अगर पढ़ाना बाहर है तो व्हाई नॉट इन इंडिया, एंड दैट्स अफोर्डेबल। तो मेरा कनाडा का पीआर लेने का रीजन ही ये था कि वंस आई गेट देयर, गो देयर, माय चिल्ड्रन विल गेट द नेशनल स्टूडेंट स्टेटस, उनको उतने कम पैसे में दिल गेट अ गुड दिस थिंग, और वो पीआर तो मिल ही गया है, तो बेनिफिट्स सारे मिल जाएंगे। सो बेसिकली आपने मेरे सामने बात क्लियर कर दी है। और सर, मेरे बेटे का स्टडी वीजा के बारे में व्हाट इज योर सजेशन? कौन से, बड़े वाले, छोटे वाले का? छोटे वाले का, बड़े का अभी वी हैव टाइम, छोटे वाले की बात है अभी, तो बेसिकली ये जितनी भी जद्दोजहद हो रही है वो सिर्फ छोटे बेटे के लिए हो रही है जो 12th का। जी, छोटा वाला भी जा सकता है, छोटा वाला, इट्स अ गुड आइडिया, इट्स एन एक्सेलेंट आइडिया, आई लाइक द आइडिया। छोटा वाला जब 12वीं कर लेगा और उसके बाद वो अपनी जो बैचलर्स डिग्री है कनाडा में कर सकता है, लेकिन पैसे तो लगने हैं उसके लिए। और हाँ, पैसे तो लगने हैं, लेकिन ये है कि अगर आप अपने तौर पे सेल्फ एम्प्लॉयड का अगर वो पढ़ोगे तो उसमें भी साल, डेढ़ साल, मिनिमम 2 साल लग जाएंगे पीआर करते करते। जो सेल्फ एम्प्लॉयड जो कैटेगरी है ना आपकी, जो जो अभी हम डिस्कस, अगर आप करोगे तो गिव और टेक 1.5-2 साल लग जाएंगे उसको प्रोसेस होते होते, तो 1.5-2 साल तक आपको मालूम नहीं पड़ेगा कि आपको पीआर मिल रही है कि नहीं मिल रही है, पहली बात। तब तक तो इसका, बेटे का स्टडी का चांस आ जाएगा, इसका मिस हो जाएगा। सो एक तो, और अगर आप वो, अगर आपके, हाँ ये जरूर है, अगर आपके हस्बैंड अगर नॉमिनेशन अप्लाई करते हैं थ्रू फार्म ऑपरेटर, थ्रू एग्रीकल्चर बिजनेस, उसमें क्या है कि विद इन अबाउट 4-5 मंथ्स हमें मालूम पड़ जाएगा कि उनको नॉमिनेशन मिल रही है। अगर उनको नॉमिनेशन मिल रही है तो फिर बेटे को अभी पढ़ाई के लिए भेजने का कोई ज़रूरत नहीं है, तो फिर वो, अगर नॉमिनेशन मिल रही है तो डैट मीन्स कि पीआर पक्की है आगे, तो उसके साथ फिर अगर हम मतलब कि 1-1.5 साल अगर बच्चे को हम गैप भी देकर अगर बैचलर्स में करेंगे, बाय द टाइम ही विल बिकम अ पीआर, तो भी तो आप पैसे बच सकते हैं। तो जो बच्चे का, तो देखिए स्टडी तो आपको करानी है, लेकिन अगर आपको जो सेल्फ एम्प्लॉयड या फार्मर में, पहले आज आपको अपने फैमिली को इकट्ठा करके डाइनिंग टेबल में डिस्कशन करना है कि आर वी गोइंग टू पिक दिस पाथवे और नॉट, हमें करना है आपके हस्बैंड से बात करके, और उसके बाद फिर आप डिसाइड करें। तो अप्लाई कर लें, अगर आपको पीआर कर दी तो अप्लाई कर लें और उसके बाद सोचें। अगर आप पीआर अप्लाई करते हैं, जैसे हस्बैंड भी करते हैं और आप अपने उसमें भी करते हो, तब भी हम स्टूडेंट वीज़ा बच्चे के लिए अप्लाई कर सकते हैं अगले मार्च में, अप्रैल में या जून में, व्हाटएवर नेक्स्ट ईयर कर सकते हैं। हमें थोड़ा सा आइडिया मिल जाए कि उनको वहाँ से पीएनपी मिल, उनको हस्बैंड को अगर पीएनपी, क्योंकि पीएनपी में अगर उनको, अगर वो करते हैं प्रपोजल अच्छा है तो पीएनपी का डिसीजन विद इन 3-4 मंथ्स हमें मालूम पड़ जाएगा। और अगर पीएनपी मिल रही है फिर तो खेल ही खत्म हो जाएगा सारा, फिर तो एवरीथिंग है इस पर। तो जैसे होता है ना कि ट्रेन को ग्रीन लाइट मिल गई, वो तो चल, ट्रेन ही रुकने वाली कहीं, फिर राजधानी एक्सप्रेस है उनको, तो ये आप कर लें। अगर उनको नहीं मिलता है फॉर सम रीज़न, फिर बच्चे का मतलब जब वो 12वीं करता है, 12वीं में अच्छे नंबर आते हैं, तो किसी भी कॉलेज में वो अपना कॉलेज की डिग्री के लिए बैचलर्स डिग्री, आई रिकमेंड कि छोटा मोटा डिप्लोमा नहीं, 4 साल की बैचलर्स डिग्री की एडमिशन ले ले
और यहाँ पढ़ाई करने आ जाए इन एडवांस व्हाइल यू आर आल्सो व्हाइल यू एंड फैमिली आर परस्यूइंग योर ओन पीआर. और एक और फायदा होगा कि बच्चे के तौर पे जब बच्चे को स्टूडेंट वीजा मिले तो माँ बाप को भी आना जाना खुल जाएगा, एक बहाना हो जाएगा कि बच्चे से मिलने जा रहे हैं, तो आपको एक टूरिस्ट वीजा टाइप यू नो 10 साल का वो खुद मिल जाए, तो आपका आना जाना खुल जाएगा. आप जब आओगे यहाँ पर हजारों चीजें नहीं पता लगती हैं जो इंडिया से बैठे. एग्जैक्टली सर, मेरा आखिरी सवाल आपसे, यू हैव ऑलरेडी सॉल्वड ऑल माय प्रॉब्लम्स. एक्चुअली आज ही ये भी एक पार्ट ऑफ रिसर्च ही था, एक ब्लॉग था, उसमें कोई है जो यहाँ के इंडिया में उनके ऑलरेडी इंस्टीट्यूशंस चलते हैं, एफिलिएटेड हैं वो, तो उन्होंने ये बताया कि अगर आपको 4 इयर्स का बैचलर्स करना है, आई एम टॉकिंग अबाउट माय सन जिसके 4 साल की आपने डिग्री की बात की, तो अगर हमको अपने बेटे को बाहर भेजना है कनाडा में पढ़ने के लिए 4 साल का, तो वो ये प्रोवाइड कर रहे हैं कि है वो न्यू ब्रंसविक में है उनका कॉलेज, एंड हिज कॉलेज नेम इज एस्पायर कॉलेज, तो वहां से आपको वहां जाने की जरूरत नहीं है, आप यहाँ पे 2 इयर्स का जो डिप्लोमा है वो यहाँ पे 10 मंथ्स में आप कर लेते हैं. ये मैंने सुना है, ये मैं सिर्फ आपसे कंफर्म कर रही हूँ, ये यहाँ पे कर ले और उसके बाद जब वो खत्म हो जाए उसका 10 मंथ्स का कोर्स विच इज इक्वल टू 2 इयर्स ऑफ डिप्लोमा विच दे आर गिविंग अस, उसके बाद वो सीधा 3rd ईयर ऑफ द डिग्री चला जाए जहां भी कनाडा, मतलब जो न्यू ब्रंसविक है जहां पे वो, या ये किसी भी यूनिवर्सिटी में अप्लाई भी करवा सकते हैं वो कनाडा में कहीं भी. तो ये सर ये सिर्फ बातें हैं कि ये सच में है, क्योंकि मैंने उनका वेबसाइट चेक किया है, मैंने एक फोन भी लगा के देखा कि क्या बात होती है, तो कॉल बैक आया नहीं है ना, उन्होंने कहा कि वील कॉल यू बैक. तो मुझे ये थोड़ी बात समझ नहीं आ रही कि ऐसा ये सब जेन्युइन है या व्हाट इज दिस सर. श्वेता, मैं आपको सारा समझा देता हूँ और सारे मैं आपको सारे पर्दाफाश कर देता हूँ, सारे राज, क्योंकि क्योंकि मेरे से तो कोई छुपा नहीं है और मेरे सामने मतलब कोई ऐसा राज नहीं है जिसके बारे में मैं जानता नहीं हूँ. इससे पहले कि मैं जो अपनी बातें शुरू करूँ, ऐसा ना हो कि हमारी बात सुन के उन अगले को बुरा ना लग जाए, पर आई एम गोइंग टू टेल यू व्हाट द फैक्ट इज. ये सारा पैसे का धंधा है. क्या होता है कि कुछ कॉलेजेस और कुछ यूनिवर्सिटीज़ भी यहाँ पर कनाडा में ऐसी है जिनको स्टूडेंट्स चाहिए डिफरेंट कंट्री से, जैसे इंडिया से और चाइना से, अदर कंट्रीज़, तो उन्होंने कुछ कंट्रीज़ में जाके जहाँ से बहुत सारे स्टूडेंट आते हैं, आने की उम्मीद है, वहाँ जाके ऐसा सो कॉल्ड कोलैबोरेशन कर ली है कि भी आप थोड़ा सा प्रोग्राम यहाँ कर लो, उसके बाद आपके स्टूडेंट जमा हो जाएंगे तो उनको आप यहाँ पर ट्रांसफ़र कर देना और हम बाद में ले लेंगे. लेकिन ये जस्ट एक अरेंजमेंट है, एक एडजस्टमेंट टाइप चीज़ है. 2 साल आपने यहाँ कर लिए, 2 साल जो वहाँ करते हैं उनको एक सपना होता है कि इसके बाद हमें कनाडा जाना जाना है. मेरा उनसे एक सवाल ये है, उन लोगों से उन कॉलेज से और उनके जो संस्थापक हैं, जो बड़े बड़े मालिक हैं उन कॉलेजेस के, उनसे ये है कि ठीक है, आपने 100 बच्चे आपने 2 साल पढ़ाई करा दी इंडिया में और उसके बाद आपने उनको प्रॉमिस करा कि वो यहाँ पर कनाडा हो जाएंगे, उनमें से 100 के 100 बच्चे को वीज़ा पिछले साल मिला कि नहीं मिला? लेट अस अज्यूम कि 2 साल से आपके पास बच्चे ऑलरेडी पढ़ रहे हैं, तो अभी जो 100 बच्चे जो आपने 2 साल पूरे कर लिए, नाउ दे हैव टू ट्रांसफर टू कनाडा, उन आपका रिकॉर्ड क्या है, पिछले साल का रिकॉर्ड? वो जो 100 बच्चों में से जिन्होंने फीसें दी हैं और कनाडा का सपना लेके क्लास में बैठे हैं, अगर उनको सबको वीज़ा मिला है कि नहीं मिला है, नंबर वन क्वेश्चन ये है. अगर तो सबको वीज़ा मिल जाएगा, वीज़ा की गारंटी है, तो ठीक है, तो अरेंजमेंट ये चल जाएगा, ये टिकाऊ काम है. अगर लेकिन 100 बच्चों में से अगर 50 को वीज़ा मिल गया, 50 को नहीं मिला, या 90 को मिल गया, 10 को मिल गया, तो वो 10 लोग जो स्टूडेंट जो बचे हैं 2 साल की पढ़ाई लेके बैठे हैं, वो क्या डांस करेंगे वहाँ पर, क्या करेंगे? पहला सवाल तो ये है, क्योंकि हर एक इंसान अपने राज बता नहीं रहा है, अपने रिकॉर्ड बता नहीं रहा है कि पिछले साल कितनों को वीज़ा मिला है, तो ये एक डेंजर सिचुएशन, नंबर वन. दूसरा एक और पहलू है इसका कि जितने भी ये ट्रांसफ़र का अरेंजमेंट होता है, ये लो लेवल की यूनिवर्सिटियां करती हैं. आपने कभी सुना कि अमेरिका की हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी ने वहाँ पर झारखंड में कोई कोलैबोरेशन कर रहा है कि यहाँ से 2 साल बाद भेज देना? कोई नहीं करता. जिनकी दुकान चल रही है, अच्छी चल रही है, जिनका ब्रांड नेम है, उन्हें ऐसे छोटे मोटे कोलैबोरेशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती. ये सब छोटे लेवल की यूनिवर्सिटियाँ जिनकी दुकान चल नहीं रही हैं, वो ज़्यादा करती हैं. दूसरी बात यह है,
हमें ये देखना है कि अगर हमारा निशाना ही कनाडा जाना है तो हम 2 साल यहाँ खराब क्यों करें। ठीक है, पैसे ज़्यादा लगने हैं, हो सकता है कि वहाँ सस्ते में हो जाए, डैट इज़ ओके, आई कैन गिव क्रेडिट। पर लेकिन अगर पहले ही, अगर झटके में, अगर पहले ही साल में वीज़ा मिल जाए, 2 साल हमने पूरे ही पूरे कनाडा में, अगर 4 साल की डिग्री है अगर हमने कर ली है, वट कैन बी बेटर देन दैट। अगर हमें जाना ही है तो हम पहले से जाएं, बजाय कि वहां पर हमें धक्के खाने के लिए। हाँ, कुछ सिचुएशन में कामयाब है, मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि पंजाब में, अब मैं नाम नहीं लूंगा किसी का क्योंकि हो सकता है कि मेरे मेरी बात सुन के कोई भड़क ना जाए, पंजाब में ऐसे छोटे छोटे कॉलेज बने हुए हैं जहाँ पर यहाँ की यूनिवर्सिटी से उन्होंने कोलैबोरेशन कर रखी है, और वो कोई नर्सिंग पढ़ा रहा है, कोई केयर गिवर पढ़ा रहा है, कोई ऐसे ऐसे पढ़ा रहे हैं, और उनका स्टूडेंट जो जिसका एडमिशन कहीं नहीं होता है इंडिया में, तो वो उस कॉलेज में चला जाता है और वो कॉलेज वाले उसको एडमिशन दे देते हैं और उनको कहते हैं ठीक है जी आप पढ़ाई करो और पढ़ाई के 2 साल बाद आपको ट्रांसफ़र कर देंगे। अच्छी बात है, यहाँ तक अच्छी बात है। इसको कहते हैं सबस बाग दिखाना, अच्छी अच्छी बातें दिखानी। लेकिन लेकिन उनमें से कई स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको वीज़ा फिर नहीं मिला, 2 साल की उन्होंने फीस भी पे करी और 2 साल के बाद जब ट्रांसफ़र करने का टाइम आया तो कुछ लोगों को वीज़ा नहीं मिला, कुछ को मिल गया लेकिन कुछ लोगों को वीज़ा। अब जिनको वीज़ा नहीं मिला वो वहीं बैठ के डफली बजा रहे हैं, उन्हें कुछ नहीं पता कि यहाँ के रहे ना, कनाडा के रहे ना, इंडिया के रहे, बीच में लटक गए। तो ये एक रिस्क जरूर है। बाकी ये सब आपको पता ही है, ये सब ये बिजनेस का जुगाड़ है और कुछ नहीं है। जिस जो जो छात्र मेधावी है, जिसके 85-90% मार्क्स हैं, उसको डायरेक्टली ही कनाडा में एडमिशन बैचलर डिग्री में मिल जाना चाहिए, और उसको अगर इसको आपके बच्चे को मिलता है तो उसको जाना चाहिए। आई डोंट रिकमेंड दैट ऑप्शन फॉर यू इफ यू वॉन्ट टू गेट माई आंसर। नो, आई एम नॉट लुकिंग फॉर इवन फॉर दिस काइंड ऑफ ऑप्शन, क्योंकि मैं तो स्कैम वगैरह और ये इस तरह के जो इतने एडवर्टीजमेंट्स और ये जो शॉर्टकट है, शॉर्टकट तो इन एनी वेज कभी चलते नहीं है, एंड इन एनी वेज माई सन इज लाइक 85-90% उसके आते ही हैं, तो मैं भी आप ही ने जो मुझे सोल्यूशन दिया है वही बेटर है। तो मेरे सामने अभी ये क्लियर हो गया है। मैं आज का ही एक्चुअली वेट कर रही थी कि आज आप मुझे, इसके बाद मैं अब उस रास्ते बिल्कुल ना सोचूंगी ना जाऊंगी। आई एम एक्चुअली रिलैक्स नाउ सर, यू यू हैव एक्चुअली गिवन द बेस्ट ऑफ द सोल्यूशन आई कुड एवर हैव रिगार्डिंग दिस पीआर। ठीक है सर, मैं सेल्फ एम्प्लॉयड के बारे में देखती हूँ, बट फार्मिंग वाला इज साउंड बेटर आई गेस। और जहाँ तक सेल्फ एम्प्लॉयड वाली बात है, उसके सारे एविडेंसेस और सारे जितने कॉन्ट्रैक्ट वगैरह वो सब हमारे पास है, हमारे पास इनकम का भी प्रूफ है, पेमेंट का भी सब कुछ है, क्योंकि वो कई चीजें हमारे उसमें कैश होती हैं और बहुत कम होती हैं जो हमारे अकाउंट में आती हैं। तो मैं कोई इसका आइडिया तो मैं भरती नहीं हूँ, मैं तो अपने फार्मिंग से ही, जिसमें मैं डायरेक्टर हूँ उसी के थ्रू होता है, तो मेरे को लगता है कि पलरा उधर का ज्यादा भारी है, तो वाई टू वेस्ट टाइम इन दिस सेल्फ एम्प्लॉयड इवन। आई थिंक द बेस्ट जी। अब करें डिस्कस अपने हस्बैंड से, करें डिस्कस दोनों में से जो भी उनको सही लगता है तो वो अपना डिसीजन लेंगे, और देर ब देर आपको पीआर तो मिल ही जाएगी, चाहे उससे मिली चाहे इससे मिले, और तब तक आपके बच्चे भी प्रीटी मच विल बी मेच्योरिंग टू दैट लेवल, उनको भी वो आगे कदम मिल जाएगा, और यू नो आई डोंट सी एनी प्रॉब्लम गोइंग फॉरवर्ड। थैंक यू सो वेरी मच सर, एंड आई एम रिलैक्स्ड ये पूरी बात समझने की। जी हाँ, ये मेरे को बड़ी खुशी हुई कि आप रिलैक्स हो गई, क्योंकि ठीक है, पैसे सभी कमाते हैं एक्चुअली, एंड वी यू नो इस थिंग इज दिस कि अगर इस इंफॉर्मेशन से आपका भला हो गया, और हो सकता है कि इस इंफॉर्मेशन से औरों का भी भला हो जाएगा, तो इससे इससे बेहतर जनसेवा क्या हो सकती है। सर, आप अगर इस बात को और मुझसे मुझसे बात करके अगर आपको जरा भी इक्वेशन भी ऐसा, मतलब ये आप फील कर सकते हैं कि मैं एक्चुअली आप स्लीपलेस नाइट जिसको कहते हैं वो हो रही थी मेरे साथ, आई कुडंट कॉन्सेंट्रेट इन एनी ऑफ द वर्क अदर देन कि पीआर का कैसे होगा, बच्चों की पढ़ाई कैसे होगी, क्योंकि इस वक्त पहले ही बहुत नेगेटिविटी है सराउंडिंग्स में, काम को भी लेके इन जनरल ऑल्सो। तो मैंने आज ये डिसाइड किया था कि आई एम सॉरी, लाइक मैं साईं बाबा को बहुत मानती हूँ, और आज टुडे इज थर्सडे, और मैंने उनको कहा था, ये मेरी पर्सनल है जो हमने इतनी बात कर ली है, तो आई जस्ट वांटेड टू शेयर दिस माय बिलीफ ऑल्सो, कि मैंने उनको कहा था कि आज तो आप मुझे सही रास्ता दिखा दो, अब बहुत हो गया, एंड आई डोंट नो, एंड लाइक आप आपसे बात हो गई, आई गॉट द सोल्यूशन, आई एम सो रिलैक्स,
और मैं सिर्फ आज मैंने आपसे फोन पे बात करने के पहले अपने बच्चे को ये कह दिया था कि आज सर ने, अमरजोत सर ने अगर मुझे ये कह दिया तो इसके बाद अब कोई और स्टेप नहीं उठेगा. आई मीन लिटरली, एंड आई मीन आई एम टेलिंग यू द ट्रूथ. आई हैव सो मच ऑफ व्हाट डू यू कॉल ट्रस्ट. मैं आपसे मिली नहीं हूँ, लेकिन मैंने आपको जितना देखा और जितने लोगों से आपने भी बात की है, उन्होंने भी अपने लफ्जों में, अपने तरीके में बहुत कुछ इस तरह से ही कहा है जो मैं आज आपसे शेयर कर रही हूँ. आई एम वेरी रिलैक्स, और अब मैं उस बारे में नहीं सोचूंगी. मुझे जो आपने रास्ता दिखाया, आई एम गोइंग टू थिंक अबाउट दैट. थैंक यू सो सो वेरी मच सर. आई कैन नॉट सी यू, इस वक्त आप स्क्रीन में है नहीं. यू आर नॉट इन स्क्रीन since 10-15 minutes. अरे क्या रुक जाओ, क्या ऑन स्क्रीन पे क्यों नहीं आ रहे हैं? स्क्रीन तो चल रहा है मेरा, यहाँ पे शेयर कर रहे थे ना, उसके बाद से नहीं है. अच्छा अच्छा, चल अब स्क्रीन पे आ रहा है? नहीं सर, इट्स ओनली योर पिक्चर. ओह, व्हाट रियली हैपेंड हियर? अब अभी नहीं आ रहा. अच्छा, लेट मी सी इफ आई कैन जस्ट म्यूट. I don't know what really happened here, but you know, I can I did press the camera thing here, but yeah. अभी फोटो नहीं आ रही? नहीं जी, फोटो ही आ रही है. आप नहीं है स्क्रीन में, सिर्फ आप. Oh my God. Okay. Yeah, there's some technical things here. I don't know what. नेटवर्क तो नहीं है, कुछ हो सकता मेरे कोई बटन निकल दबा दिया हो. या I'm pressing the right button, but that's okay. I think it's but anyway, आप खुश रहें, आप अपना जो डिसीजन आपको मिला है, और यू नो प्रीटी मच यू आर यू नो you are on your own now. You got the right right attitude towards getting information, aur uske baad aap koi decision le, and you know, I wish you well for your future. Thank you so very much sir, and do visit Bhilai if you come to India, aur mujhe bataye aap, you have my number. Mujhe bahut acha lagega jab bhi aap se mulaqat hoti hai, and thank you very much for your time. और आपके एडवाइस को मैं बिल्कुल दिमाग में रखूंगी. थैंक यू सो वेरी मच. थैंक यू, सत श्री अकाल.